हाँ तो गाइज आज हम जब पहाड़ पे गए हुए थे तो वहाँ पे एक हेलीकॉप्टर आया और उसमें से एक मिसाइल गिरी जिसके कारण वहाँ पे बहुत खतरनाक धमाका हुआ। तो गाइज हम उस धमाके के पास में गए तो हमारे को एक सफ़ेद कलर का डिब्बा दिखाई दिया। तो गाइज उस डिब्बे को हम घर पे लेके आ गए और हमने उसमें खोला तो ऐसी चीज़ निकली कि हमारे रोंगटे खड़े हो गए। तो गाइज उस डिब्बे में से निकला था एक सफ़ेद कलर का टुकड़ा। तो गाइज अब टाइम था उसके साथ एक्सपेरिमेंट करने का। इसके लिए हमने एक बोतल ली और उस बोतल के अंदर हमने पानी डाल दिया और उस टुकड़े को हमने धागे से बांध दिया और उस बोतल में लगा दिया। फिर गाइज उस बोतल के ढक्कन को हमने उसके ऊपर लगा दिया। फिर गाइज हमने कुछ नहीं किया, उस बोतल को हमने आसमान में फेंक दिया और आप देख सकते हैं कितना खतरनाक धमाका हुआ। तो गाइज आप कमेंट करके जरूर बताइए कि इस टुकड़े का नाम क्या है और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।